गहरे जंगल में एक खूबसूरत सुबह जब नर्म धूप दरख्तों के दरमियान से गुजर रही थी, एक बंदर का बच्चा मेनू अपनी मामा के साथ खेल रहा था। अचानक वो एक छोटे से परिंदे को देखता है जो दरख्त की टहनी पर रोता हुआ बैठा था। मेनू फौरन इसके पास गया और पूछा, क्यों रो रहे हो? परिंदा बोला, मैं रास्ता भटक गया हूँ, मुझे अपने घोंसले का रास्ता याद नहीं आ रहा। मेनू ने मुस्करा कर कहा, मैं तुम्हें तुम्हारा रास्ता दिखाऊंगा। दोनों साथ चलते हुए जंगल की खूबसूरती को दरियाफ्त करते हैं और आखिरकार मेनू ने परिंदे को इसके घोंसले तक पहुंचा दिया। परिंदा खुश होकर अलिफाड़ गया और मेनू ने सीखा कि मोहब्बत और दोस्ती जंगल की सबसे बड़ी ताकत है। लेकिन अभी तक परिंदा खुश नहीं हुआ क्योंकि अभी तक किसी ने सब्सक्राइब नहीं किया।